ये 3-4 चीज़ें खाने से आपका बैक पेन ठीक नहीं होता, और जिनको बैक पेन है उनका बैक पेन ठीक नहीं होता। सबसे पहले होता है हम एल्कोहल बहुत ज़्यादा पीते हैं तो इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। चाय बहुत ज़्यादा पीते हैं जिससे एसिड लेवल बहुत ज़्यादा बनता है, और बॉडी टाइट हो जाती है हमारी, समझो ना, बॉडी टाइट हो जाएगी, स्पाइन वीक हो जाती है। फास्ट फूड ये ज़्यादा खाते हैं, जब उससे भी एसिड बनेगा तो वो मतलब कि बॉडी टाइट हो जाएगी, समझो ना। ये एक और भी कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं जी, ये खाने से हमारा बैक पेन कभी ठीक नहीं होगा, बल्कि दिन पर दिन क्या कि कंडीशन ख़राब होती जाएगी।